आइए देखते हैं, बैठचंद मजा आएगा। ये कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा बता रहे हैं। No, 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 no. अब मौका है कुछ खास दिखा, जलवा हग दिया, हग दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस। कैमरामैन जल्दी फोकस करो। कोई शक नहीं, चेक नहीं, ना बजाने सारे बंदे। Once more, once more. अरे सुनो ना, यहाँ पे वॉशरूम किधर है? थैंक यू। वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है। जल्दी वहां से हटो। दादा चलते तो मास, दादा हिलते तो मास, दादा देखे तो मास। फिर से बोलो। मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। मैं निंजा हथौड़ी आ गया हूँ पहाड़ों के ऊपर। क्या रे भीख मंगिया, क्या देख रहा है? क्या दर्द है तेरी आवाज में छोरे। अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पार्क में स्टंट्स मारने जाना है। बाय।